अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। तो आज फिर से हम दावत खा के जा रहे हैं। चल भाई, दावत बड़ी मज़ेदार थी ना। मज़ा आ गया है ना जी। ड्रेसिंग से लग रहा है जी, वलीमा खा के आए। हाँ जी, किसी पार्टी से लगता है जी हम होकर आ रहे हैं जी। और सीधा ही शॉप और मुंह उठा के जा रहे हैं। मैं यार पहले सोचा था शर्बी मुंह घर पे रख दूँ, तो अच्छा फिर नींद में आया, चल यार उठा के ले ही जाते हैं साथ में। बाकी भी बैटरी शैटरी कोई चार्ज नहीं है। بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ امید ہے کہ آپ دوست سب خیریت سے ہوں گے، اور الحمدللہ ہم بھی خیریت سے ہیں۔ میرا نام شہری خان، میرے ساتھ چاند علی۔ چاند بھائی، سب سے پہلے تو جی آپ تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں جو دوست احباب ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، اور اپنا پیار بھرا فیڈ بیک جو ہوتا ہے جی وہ کامنٹس کی صورت میں دیتے ہیں، سو تھینک یو سو مچ جی۔ اسی طرح ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیا کریں، شیئر کیا کریں اپنے دوست احباب کے ساتھ، خواہ وہ ہماری ویڈیوز دیکھ کے ڈریں یا جو بھی ہے، آپ نے شیئر کرنی ہے، موبائل اٹھا کے ان کا شیئر کرنا ہے۔ ہاں، اور لائک بھی کریں۔ گھوسٹ لاک ڈاؤن ہارر ہانٹیڈ ولاگ کے نیو ایپیسوڈ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں جی۔ آج کی چاند بھائی لوکیشن کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے جی؟ جس طرح کی کہانی بتائی گئی ہے لرزا دینے والی۔ جیسے شہری بھی آپ کو یاد ہوگا، ایک لوکیشن پہلے بھی ہمیں اس طرح کی ملی تھی جو بالکل ہی ویرانے میں تھی، اور سائڈ پر اس کے وہ فصلیں وغیرہ تھی اور کوئی رہائش نہیں تھی۔ سیم یہاں پر بھی وہی سچویشن ہے۔ پہلے تو یہاں پر لوکیشن میں آنا ہی جو ہے وہ، ابھی آپ دیکھ لیں کہ جتنا ہمیں تھوڑا ٹائم تو ہوگا پہلے لوکیشن ڈھونڈتے ہوئے، ہمیں یہاں پر اس رستے پر کوئی انسان نظر نہیں آیا۔ کوئی بالکل قریب میں بھی کوئی ہو، تھوڑا ذرا دور، ایک تو کوئی لائٹ وغیرہ نظر آتی ہے نا گھروں کی، وہ بھی نہیں ہے یہاں پہ کوئی۔ بہت دور چاند بھی، وہ روڈ پہ کہیں، روڈ وہ جو لوکیشن کی بیک سائڈ ہے اس طرف روڈ ہے، لیکن وہ بھی کافی دور ہے۔ تو رات کا ٹائم ہونے کی وجہ سے، ناٹا ہونے کی وجہ سے جو ٹریفک کی آواز آتی ہے۔ جس طرح کی چاند بھی تصاویریں ہمیں ملیں، بتایا گیا، وہ درخت جو ہے وہ تصویر میں دیکھا، وہ جس کی وہ شاخیں جو ہیں جی، وہ جڑیں آپ کہیں، بلکہ شاخیں ہم بولیں گے جی، وہ کہتے ہیں کہ جب درخت بہت بوڑھا ہو جاتا ہے، کافی عرصہ دراز سے لگا ہو اور بہت پرانا ہو، سننے میں تو آیا کہ اس کو داڑھی بولتے ہیں لیکن اب پتہ نہیں، ہاں تب جو ہے جی، وہ تو پھر آپ دوست ہمیں بتائیے گا، وہ درخت بھی ہے۔ باقی ابھی ہم جا کر دیکھیں گے جی، لوکیشن جو ہے وہ بس قریب ہی ہے، بس یہاں سے ہم اپنا سامان اٹھائیں گے اور لوکیشن کو جناب جی وزٹ کریں گے ہم یہاں پر، اور ٹائم اسپینڈ کریں گے۔ تو چاند بھی جس طرح کی باتیں بتائی گئی ہیں، جن کی وہ فصلیں ہیں ارد گرد، ان کا کہنا ہے جی کہ ہم مغرب کے مغرب ہوتے ہی جو ہے جی ہم چھوڑ دیتے ہیں کام کاج اور یہاں سے چلے جاتے ہیں۔ تو چاند بھی جو بتایا ہے جی غلام حسین بھائی نے، تو ان کا تو یہی کہنا ہے جی، کہتے جی کہ تقریباً 8 سے 9 لوگ ایسے ہیں جی جو اس چیز کو جی مانتے نہیں تھے، وہ کہتے تھے جی کہ جنات وغیرہ نہیں ہوتے جی، اور ہم یہاں پر فصلوں میں جو ہیں جی وہ کام کریں گے، ان میں سے ان کے کچھ رشتہ دار بھی ہیں، تو وہ بتا رہے ہیں جی کہ اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھے تھے، پاگل ہو گئے، مینٹل ہو گئے جی، اپنے فیملی ممبرس کو جو ہے وہ مارتے ہیں، اور ان کو کہتے ہیں کہ ہمیں جب تھوڑا بندہ ہوش میں آتا ہے نا، تب ان سے پوچھا کہ آپ کیوں مارتے ہیں ان کو، کیا ہے، یعنی کہ وہ جن بھی مولوی حضرات کے پاس لے کر گئے ہیں ان کو،
उन्होंने फिर ये बताया कि हमें उस अपनी फैमिली मेंबर्स में वो चीज़ नज़र आती है, जिस मखलूक को, जिस चीज़ को हमने वहाँ देखा है। तो ये बड़े हैरान कन चांद भी उनके साथ हुए हैं, और 8 से 9 लोग ऐसे हैं जी जिनके साथ ये हुआ है। और मुझे तो ऐसे आई है, बैक साइड से आई है, और इस तरह आवाज़ लगी जैसे कोई खांसी नहीं, हाँ आसपास तो कोई नहीं है। बहरहाल लोकेशन जो है वो चांद भी थोड़ी यहाँ से दूर है, इतनी भी ज़्यादा दूर नहीं है जी, लेकिन आवाज़ मुझे ऐसा लगा, आपने कहा है जी कि आपके इर्द गिर्द, तो मुझे ऐसा लगा जैसे उस लोकेशन से कहीं से जो है वो आई हो। बहरहाल तो अल्लाह खैर करे जी, तो चलते हैं फिर, क्या कहते हैं जी, चलते हैं आप बाकी फिर जिस तरह जो जो बातें हमें याद आती जाएंगी साथ वैसे वैसे हम आप दोस्तों आप को बताते चले जाएंगे। लेकिन ये भी बता दें चांद भी कि यहाँ पर उन्होंने, उनका कहना ये है जी कि रात को आग जलते भी देखी है, और आग थोड़ी बहुत नहीं, उनका बताना है कि काफ़ी ऊंचाई में 10-12 फीट तक उनको ना आग जो है वो जलती हुई नज़र आई है। अच्छा आपकी मैं बात काट रहा हूँ जी, जो हमें तस्वीरें भेजी हैं, जो वीडियो भेजी है, वो चांद भी दूर से बनी हुई है, दूर से बनी है, और उनका कहना ये है जी कि वहाँ पर आग जलते हुए जी हमने देखी है जी रात को। ठीक, तो क्या किसी इंसान ने लगाई है जी, या जिस तरह के मामलात बताए हैं तो ऑब्वियसली जिन्नात का ही काम हो सकता है जी। ठीक, तो अगर कुछ ऐसा सीन हुआ तो वो भी जल के देखेंगे कहीं ऐसा हमें और कुछ ये नजर सिर्फ आता है। लोकेशन इस चीज़ के लिए नहीं है कि यहाँ पर सिर्फ जिन्नात नज़र आते हैं, और यहाँ पर बकायदा उनका बताना कि अमल किया जाता है जिन्नात, यानी कि यहाँ पर काला इल्म जो करने वाले हैं ना, वो अगर काला इल्म करते हैं किसी पर, तवीज़, पुतले वाला जादू, हंडी वाला, बहुत कुछ करते हैं यहाँ पे। और उसके अलावा एक जो उन्होंने मेन चीज़ हमें बताई थी कि यहाँ पर सिर्फ आपको कोई साया या इस तरह की चीज़ नहीं है, आपको बकायदा औरतें चलती हुई नज़र आती हैं, बच्चे चलते हुए नज़र हाथ आ रहे हैं, उनका पकड़ा होता है जी, बच्चे हाँ हाथ में पकड़े होते हाथ हैं में जी, और पकड़ ऐसे के, चल रही होती हैं, और एकदम से वो गायब हो गायब हो जाते हैं। जाती हैं। और या ये कहते हैं कि हमें इस तरह लगता है इस तरह इंसान है, हम उनको जब पुकारते हैं, आवाज़ देते हैं, तो वो भाई एकदम से गायब गायब हो जाती हैं। और वो आग वाली बात मैं मज़ीद बता दूं जी, अगर चांद भी आग जो है वो चलें ठीक है जी, किसी चीज़ को लग जाती है तो वो तो कहते हैं जी हवा में ऐसे उड़ रही होती है आग, और देखते ही देखते वो जो दरख्त उन्होंने बताए हैं हमें, उसी ठीक है, में वो गायब, कहते जी उसमें जाके जी वो गायब हो जाती हैं। ठीक है, वो तो ऑब्वियसली जो जिन्नात हैं जी वो आग की शक्ल में भी चांद भाई बिल्कुल अक्सर जिन्नात नज़र आए बने ही हैं। आग से हैं। ठीक, तो ठीक है जी, इंट्रो जो है वो काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो क्यों ना जी फिर इक्विपमेंट अपने उठाते हैं, तो अल्लाह का नाम लेते हैं जी, फिर चलते हैं जी, आप दोस्तों को भी दिखाते हैं, करें जी फिर स्टार्ट। चले लाइट ना, लाइट कौन है वो, कौन नजर आ रही है, रोशनी है पूरी, इधर भी रिकॉर्ड हो रही है, गाड़ी लॉक कर लो, उस रूम के अंदर रोशनी आया यार। हाँ ये रिकॉर्ड हो रही है, कुछ है भी या सिर्फ वो सामने कोई चीज भी है, कोई इंसान बैठा है जी, वो देखे, हाँ पता नहीं क्या चीज है, कोई बैठा है ना, चलें देखें, वो जो खांसने की आवाज आई थी जी, हाँ हो सकता है वो, जब वो आवाज थी ना जो बिल्कुल, फिर वही सीन तो नहीं जो पहले हमारे साथ हुआ आया, कि कोई इंसान हमने देखा था वो बैठा जो जादू कर रहा था, ये कोई जादू कर रहा है चांद भाई, मुझे तो ऐसा लग रहा है, देखें फिर आगे, अल्लाह खैर करे जी। उस दिन यार वो भाग गया था, हम आहिस्ता से जाके देखें के पास, ऐसे ही करना पड़ेगा, भागने नहीं देना, इसको पकड़ना है, इसको पकड़ना है जी। वो एक लोकेशन जो हमने की थी वो ऐसी था कि लाइट जो है जब उसके ऊपर पड़ी थी, या पता नहीं हमने बोला था उसको ना, या उसने हमारी आवाज़ें सुन ली थी, कुछ हुआ था तब वो भागा था वहाँ से। मुसलसल जो है ना
वो उस जगह बैठा है, पता नहीं आग जलाई हुई है कि रोशनी है, करूँ ना रोशनी तो नहीं, मुझे कोई आग लाइट तो नहीं लग रही, कोई आग है ना जी? हाँ आग जल रही है जी, और मैंने ये जूम करके मैं दिखा रहा हूँ। कोई चीज़ तो नहीं रखी हुई, सुराख ही तो नहीं है, क्या है वो, हिल भी नहीं रहा, शेप तो उसकी इसी तरह जैसे कोई बंदा हो ना, इंसान हो, इंसान हो। हाँ जी, लेकिन दूर से नहीं, कोई चीज़ ही तो नहीं पड़ी हुई। वो देखो उधर आग है। हाँ अल्लाह अकबर, यकीनन ये कोई ना अमल कर रहे अस्तग़फिरुल्लाह। तो यार यहाँ पे सर्दी बहुत ज्यादा है। अकबर, सही से बोला भी नहीं जा रहा। अच्छा दोस्तों को एक और बात बता दें जी, कि आसपास जो है ना जी, वो एक रोड है और वो रोड पे लाइटें जल रही हैं। ये तो जान रही काफ़ी दूर है यार, वो एक हाँ, लाइट है उधर, वो एक दूर चांद भी रोड पे लाइट जा रही है, वो उधर रोड पे लाइट जा रही है, बाकी आसपास जंगल है। इसको पकड़ो यार, देखिए क्या है। अगर ये शहरी भाई भागा ना, फौरन इसके पीछे जाना है। ऐसे ही करेंगे जी, सल चांद भी कोई बैठा है यार, चांदी है कोई इंसान लग रहा है, इंसान ही है कोई, और आग जला के आप दोस्तों को बता दीजिए कि बैठा है, आग जल रही है, और चांदी ये कर क्या रहा है, कर क्या रहा है, कोई काम वाली कर रहा है। कहता जान भी आहिस्ता आहिस्ता इसके करीब चलते हैं। अल्लाह जान भाई, ये कोई इंसान है, क्यों है, मुझे यहाँ से अजीब सा लग रहा है, क्या अजीब सा लग रहा है जान भाई, मुझे कुछ अजीब सा ही लग रहा है। ये देखे मैंने जूम किया हुआ है, कोई अजीब सा ही है जान भाई। वे, वे। कौन है ये, क्या? हाँ ये यार इसकी शक्ल कैसी है जान भाई, इंसान है ये, शक्ल नहीं है यार इंसानों जैसी, कल तो क्या है ये धुंधला सा। हाँ जान भाई मूव कर रहा है यार, इसकी शक्ल देखो जान भाई, कौन हो? अस्तग़फिरुल्लाह अल्लाहु अकबर। ओ भाग पीछे, ओ पीछे, ओ चल पीछे आ रहा, ओ चल, ओ ओ बचियो, ओ बचियो पीछे, ओ चल पीछे, ओ पीछे आ गए, ओ पीछे, ओ पीछे, ओ निकल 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 निकल, ओ गाड़ी, ओ यार ओ उड़ता हुआ आ रहा है, ओ भाई ओए पीछे ये लॉक लॉक जल्दी खोल, ओए उड़ ओए पीछे पीछे, ओए ओए ओ जल्दी ऑन करो चांद भाई, ओ यार गड्डी ऑन, ओ यार चला यार ये चल रही, ओ यार पीछे, ओ यार ओ गायब हो गया, उठो रुको एक मिनट चांद भाई, लाइट लाइट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, लाइट ना बंद करियो, एक मिनट ठहरियो चांद भाई, कितने की कितने की, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ओ किधर है यार, नहीं नजर आ रहा यार, गाड़ी नहीं स्टार्ट हो रही है गाड़ी, क्यों क्या मसला, अल्लाह अकबर यार, वो देखा है कैसे उड़ती हुई चीज है ये यार, वो इंसान नहीं था, और यार वो इंसान नहीं था, यार चांद भाई वो इंसान नहीं था यार, पीछे से गायब किस तरह हुआ, अल्लाह अकबर। चांद भाई यार देखा है आपने,
यार वो पीछे भाग गए, मुझे नहीं पता, मुझे नहीं समझ आई रिकॉर्ड करना है क्या करना है। मैं आपको कह रहा हूँ भागो निकलो, चांदी हवा में 3 फुट ऊपर हवा में ऐसे उड़ता हुआ आ रहा था। शक्ल वो यार कितने पीछे है ना, मुझे एक चीज की हैरत, वो गाड़ी में पीछे तक तो आया लेकिन इधर क्यों नहीं आया वो। अच्छा ये देखो, हाँ चारों कुल, चार कुल है। सुभान तेरी कुदरत, अल्लाह अकबर। शायद वो इसलिए गाड़ी में चांद में नहीं आया ना कि ये मेरी एकदम नजर पड़ी। और ये आपको याद है? जी हाँ, शाह साहब ने दी थी जी बुजुर्गों ने कि इसे आप अपनी गाड़ी में भां जो है ना जी वो रख लीजिएगा। जब ये लास्ट हुआ था ना वो स्क्रीन जो हमारी डैमेज हुई थी, हाँ। विंड स्क्रीन, उसके बाद से ये, और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद कभी कोई ऐसा मामला नहीं हुआ। अल्लाह अकबर। यार वो चीज़ क्या थी, मुझे तो ना वो इंसान लग रहा था ना कोई जानवर, अजीब सी शक्ल है मेरी अभी चांद और हवा के अंदर मेरे अंदर पीछे आवाज़ आई, मेरे पीछे कोई चीज़ लगी है, वो आपने पता नहीं देखा कि नहीं गौर की मुझे नहीं पता, भागते हुए मेरे पीछे कमर में कोई चीज़ लगी आके पीछे एक चांद भाई, उसने ऐसे पकड़ने की कोशिश की, एक आवाज़ आई है, पता नहीं वो रिकॉर्ड हुई है या नहीं, आवाज़ आई है। मैं आगे को गिरने लगा था फिर भी मैं संभल गया, वो चीज़ आई है चांद भी उड़ते हुए, वो इंसान नहीं था यार। हवा में 3 फुट हवा में वो कैसे उड़ सकता है अगर कोई इंसान है तो। यार चल भी अभी बोल बैठे, पता नहीं यार क्या कहते हैं, क्या अल्लाह का नाम लेके, हाँ उसकी लाइट नहीं एडजस्ट हो रही, उससे वो येलो लाइट हो गई थी। क्या करें, उसका निकले चेहरा देखा आपने? अस्तग़फ़िरुल्लाह यार, जैसे तेजाब मुंह पे, खुदा का अल्लाह माफ़ करे कि किसी के गिरा होता ना, बिल्कुल जला हुआ चांद भाई। ओ, मैं क्या बताऊं यार, इतना भयानक चेहरा था उसका, आपने देखा रिकॉर्ड हुआ है वो उसमें? मैं शायद चेहरा रिकॉर्ड हुआ हो इसमें, कंफर्म नहीं पता लेकिन। अल्लाह अकबर, अस्तग़फ़िरुल्लाह। चांद भाई इसके लिए ना फिर देखे आगे क्या करना है, पढ़े अल्लाह का नाम जी निकले, लेकिन ख्याल से यार नीचे भी एक बार देख लिया कहीं पीछे ना खड़ी हो। यार ये गाड़ी क्यों नहीं स्टार्ट हुई चांद भाई, पता नहीं क्या मसला बन गया इसको। यार अगर निकलना पड़ गया, देखो ट्राई करने दें गाड़ी को क्या है। तो फिर खुदा ना खास्ता हमें निकलना पड़ गया ना, बड़ा मसला बनने वाला यार ये तो। चलें फिर बाहर, ख्याल से चल ना देख लियो थोड़ा। तो फिर रोशनी अभी भी उधर ही है भाई, जैसे गाड़ी से बाहर निकली हैं बुझ गई हैं लाइटें, वो जो कुछ जला हुआ था ना चांद भाई बुझ गया, देख लें अंधेरा हो गया मुकम्मल। हम भी आसपास देख लीजिए, अल्लाह अकबर अल्लाह, अपने इर्द गिर्द भी छोड़ा था ना अकबर ख्याल से यार। मुझे कोई रोशनी नजर आई चांद भी यार, कोई सफेद रंग की, ये मेरा वहम है। चांद भाई यहाँ तक आई है वो चीज़, इस जगह पे आके तुम इधर लगा है पीछे, वो जो कमर पे मैं बता रहा हूँ मेरे जोर से जैसे कोई थप्पड़ या कोई चीज़ लगती है ना, इतनी इधर करीब आके लगा है और एकदम से ही वो हमारे पीछे तक आ रही थी यार, और एकदम से पीछे से गायब हुई है जैसे ही हम लोग गाड़ी के नज़दीक पहुँचे हैं। बिल्कुल ऐसा ही हुआ है, और ये सिर्फ और सिर्फ जहाँ तक मेरा माइंड कह रहा है, दिमाग कह रहा है ना, उसकी वजह सिर्फ वही है, वो जो चार कुल थे वहाँ पे गाड़ी में। मैं भागा हूँ, मुझे नहीं पता, लेसेस मेरे सारे खुल गए हैं, मैं तो भाई अपनी जान बचा के चांद भी वहाँ से भागा हूँ। आपको भी मैंने कहा कि यार भागो यार निकलो यार यहाँ से। यार वो सीधे हमारी तरफ आ रही थी,
उड़ती हुई आई है सीधी हमारी तरफ आई है यार। चांद भी इंसान अगर कोई भागता है ना तो चलो समझ आती है कि यार कोई इंसान आ रहा है, हम दोनों उसको पकड़ लें। यार वो हवा में भाई, हवा में हुई है 3-4 फुट, इतनी ऊंची चांद भी हवा में ऐसे उड़ती हुई आई है। और चीख सुनी है उसकी? चीख आई बहुत भयानक चीख थी यार। अकबर पहले तो कुछ पल तो समझ ही नहीं आई कि वो है क्या यार, मैं समझा शायद कोई इंसान है तो, लेकिन जब एकदम से उसने चीख मारी उसका चेहरा देखा है ना तो, और उस वक्त हैरत हुई है जैसे वो ऐसे यार नीचे बैठा या बैठी क्या चीज़ थी मुझे नहीं पता, लेकिन ऐसे ही उड़ती हुई आई है सीधी हवा में। बिल्कुल मैंने भी चांद भी पहली दफ़ा यार शहरी भाई, जितना टाइम हो गया हमें, मैंने फर्स्ट टाइम इस तरह की कोई चीज़ देखी है। अल्लाह अकबर। चांद भी ऐसे ही लगा था, मुझे भी ऐसे ही लगा, आपको भी ऐसे लगा, मैंने बोला भी है कि यार वो कोई इंसान बैठा है। अब मुझे उन्हीं की बात याद आ रही है कि उन्होंने यही चीज़ बोली थी कि हमें नहीं पता होता वो क्या है, इंसान है जिन है क्या चीज़ है, उसकी जो फॉर्म है वो इस तरह की होती जैसे इंसान हो। ऐसा ही है। और चांद भी याद होगा कि 8 से 9 बंदे पागल होके गए हैं यहाँ से। बिल्कुल यार, ये तो सिर्फ अपना आप जाहिर नहीं कर रही, सिर्फ दिखा नहीं रही है, वो अटैक कर रही है ऊपर आके सीधा। और सामने एक तो होता किसी चीज़ के थ्रू अटैक करना, कोई चीज़ फेंकना, वो तो खुद यानी कि इंसान की तरफ आ रही है, बढ़ रही है यार। आप दोस्तों को बता दें जी, हमें इतने साल हो गए हैं ये काम करते हुए, ठीक है, और हमारी कैफियत जो है ना जी, ऑब्वियसली जो हम इतने साल काम कर रहे हैं, ऑब्वियसली हमारा डर जो है जी वो काफ़ी हद तक जो है वो ख़त्म हो गया है। लेकिन ये जो चीज़ देखी है चांद भाई, डर मैं कहता हूँ जी मज़ीद दिल में बन गया है और ज़्यादा यार, इस चीज़ को देख के। जैसे वो चीज़ भागती हुई आई है हमारी तरफ, और वो गाड़ी में अगर चारों कुल और वो तस्बीह जो हमें पढ़ कर दी गई है वो ना होती तो पता नहीं फिर क्या होता, जिस पर अल्लाह का कलाम पढ़ा गया है उस तस्बीह पे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह अकबर। अभी तो वहाँ पे फुल अंधेरा है। फुल अंधेरा है जी, अंधेरा घूप है, कुछ नज़र नहीं आ रहा था। नहीं अब वो उसी चीज़ की रोशनी थी क्या था कुछ समझ, जितना शोर चांद भी हमने डाला है ना, आप ये देख लें कि कोई इर्द गिर्द दूर तक कोई आने वाला नहीं है, अगर हमें इस जगह कुछ हो जाता है तो। ऊपर से गाड़ी भी नहीं स्टार्ट हो रही, पता नहीं क्या बने, स्टार्ट नहीं हो रही यार। ये देख रहे हैं आप उधर, आपने गाड़ी के करीब में देखा है जहाँ हम उतरे थे, उस जगह पे सारा नीचे से जला हुआ है। जला हुआ था वो एरिया जहाँ ड्राइविंग सीट वाली जो साइड है ना, उस साइड से सारा जला हुआ है, नीचे आग लगी हुई है। अल्लाह अकबर। जैसे उनका बताना है ना कि दूर दूर से आग नज़र आती है हमें, इतनी हाइट पे होती है। तो चांद भाई इसका मतलब है जी उस वो जो मखलूक हमने देखी है, जो रिकॉर्ड हुई है, उसका जो कह लें कि ठिकाना है या बसेरा है वो वहाँ तक है जहाँ तक ये दरख्त है। यार ये दरख्तों को देख के चांद भाई अजीब सा खौफ आ रहा है, देखें जैसे मुरझाए हुए हैं बिल्कुल, ये तो बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है ना। ये देखें जो जो इस लोकेशन के अंदर आ रहे हैं अभी, इस पे फिर भी है, ठीक है चांद भाई। वे, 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 कुछ है चांद भाई, कोई है अंदर, कोई है। सच बोले ना आज शहरी भाई, आज फिर से वो पहले दिनों वाला जो डर है ना, फर्स्ट टाइम यार ऐसी चीज़ हमारी तरफ। मुझे चांद भी बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि वो चीज़ ऐसे उड़ते हुए अटैक करेगी यार। उसने चांद भी बाकायदा पकड़ा है, पकड़ने की आवाज़ आई है, मुझे नहीं पता कि वो इधर रिकॉर्ड हुई है या नहीं, प्रॉपर पकड़ा है, आपको भी ऐसे पकड़ा है, मुझे भी पकड़ा है। चांद भाई आप आगे थे, मैं पीछे पीछे था, मेरे पीछे से यार बाकायदा बहुत ज़ोर के पड़ा कमर पर थप्पड़, लेकिन उस टाइम बस ये था कि जान बचाओ और भागो भागो यार। मैं चांद भी ऐसे भाग रहा हूँ, मैं जिस तरह उसने पकड़ा मैं मुँह के बल गिरने लगा हूँ, मैंने अपने आप को संभाला है। चांद भाई बैठी है? हाँ अभी तो नहीं है, वहाँ तो नहीं नज़र आ रही। चांद भाई मैं आज पता नहीं क्या होने वाला है जी, शायद आप दोस्तों को भी बता देंगे कि शायद ये चांद भाई वो कुछ है, वो कुछ है, कोई चीज़ है, कुछ है, कुछ है, आपको बता रहा हूँ कोई चीज़ है, कोई चीज़ खड़ी है, अभी भी यहाँ पर कोई चीज़ खड़ी है। चांदी कोई चीज़ है।
मुझे नहीं पता कि मैं यहाँ से उस चीज़ को रिकॉर्ड कर पा रहा हूँ। चांद भाई, मुझे लगता है कोई चीज़ खड़ी है। ये आवाज़ किस चीज़ की जा रही है? हाँ, गूंज किस चीज़ की है? गूंज भी है चांद भाई, कोई चीज़ है इधर। ये देख, आवाज़ आ रही है, आवाज़ आ रही है। चांद भाई, मुझे डर लग रहा है यार, हमारी गाड़ी चांद भाई स्टार्ट नहीं हो रही, और अगर अब दोबारा वो चीज़ आ गई ना, अब नहीं बचने वाले, मैं बता रहा हूँ। पहले तो किसी तरह हम बच गए हैं, वो चीज़ इधर इधर ही खड़ी है, पहले तो हम बच गए हैं, लेकिन अब नहीं बचने वाले, मैं बता रहा हूँ। अगर वो चांद भाई, वो दो आँखें क्या है? हाँ, वो सामने आँखें, वो दो, वो कौन है? रिकॉर्ड, रिकॉर्ड क्यों रिकॉर्ड नहीं हो रही चांद भाई? इस पे क्यों नहीं, नहीं हो रही रिकॉर्ड? नहीं हो रही किधर? इधर भी नहीं। वो सामने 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 दरख्त के पास, वो से, वो कौन है यार? वो कौन चांद भाई खड़ा है? ये क्या चीज़ है? किधर गया, किधर गया, किधर गया यार? इसकी ये जो हाफ दरख्त ये सामने जो नज़र आ रहा है कटा, उसके पास बिल्कुल। आपने देखा फ्रेम में? नहीं आया थी नज़र? नहीं आया चांद भाई, हल्का सा मुझे महसूस हुआ है, आँखों से नज़र आ रहा है हमें, लेकिन इसमें भी नहीं। मैं आपका फ्रेम भी देख रहा हूँ, उसमें भी मुझे नज़र नहीं आया, और इसमें भी नहीं है। वे उस चीज़ के बहुत करीब खड़े हैं। वो सामने क्या है? वो वाइट वाइट से क्या लगे हुए हैं? कील? क्या है चांद भाई? चांद भाई, मैं बता दूं, वो कुछ ना कुछ, वो जो है ना नीचे गाड़ा गया है, गड़ा हुआ है, कोई ज़मीन के अंदर कोई चीज़ सफ़ेद सफ़ेद रंग की, तो जाकर देखना होगा। लग तो ऐसे रहे जैसे कोई कील हो ना। इधर बैठी थी, यहाँ पर बैठी थी यार, यहाँ से उड़ती हुई ये इस जगह पे, यहाँ पे बिल्कुल सामने इधर से यार। और जैसे लास्ट तक मैं उसको देखता हूँ, एकदम से वहाँ से उड़ी है यार हवा में। और कहाँ तक आई है जहाँ हमारी गाड़ी है? इतनी दूर गाड़ी चांद भाई खड़ी है और वहाँ तक भागती हुई है। हम भागे हैं और वो ऐसे हवा में थी, और जैसे गाड़ी के पास पहुँचे हैं जी, वो गायब हो गई है। उसके बाद भी चांद भाई यहाँ पर मैंने देखी है, इधर ही, इधर ही, इधर ही चांद भाई, इन्हीं कमरों में है कहीं छुपी हुई वो चीज़, वो मखलूक, कहीं फिर से दोबारा। चांद भाई ये क्या? अल्लाह अकबर चांद भाई, ये सामने मैंने जूम करके मैं दिखा रहा हूँ, ये क्या है? मोमबत्ती है। और ये पास क्या है? उसके नीचे भी कुछ है, कुछ ना कुछ है यार। अल्लाह अकबर, उधर भी सारा कुछ जला हुआ है वो सामने। चांद भाई कुछ है इधर, कोई है दरख्त के ऊपर यार, ये आपके पीछे जो दरख्त देखे वो, यार वही सिर्फ चीज हिल रही है, वो इतनी जगह सिर्फ ये देखे रही है सामने है। ये यार और कोई शाख नहीं हिल रही, इस पे नहीं नजर आ रहा। चांद भाई इधर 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 हो रहा है रिकॉर्ड, वो यार ये चांदी मुसलसल हिल रही है यार। इधर भी ध्यान रखना, वो यहीं होगी चांद भाई, वो मुसलसल हिल रही है यार, मुसलसल हिल रही है। इधर भी यार ध्यान रखना। सो पैक कर लिया चांदी, वो मुसलसल उसके करीब चले चांदी, वो देखे मुसलसल अभी भी उसमें मूवमेंट है, अभी भी उसमें मूवमेंट है। और कोई दिखाइएगा, कोई भी पत्ता जो है वो नहीं हिल रहा यहाँ पर भी चांद भाई। अच्छा, सिर्फ इतने हिस्से को आग लगी हुई है, यहाँ पर इधर आग लगी हुई है, जल रहा है यहाँ तक ना। ये देखिए इक्विपमेंट्स वगैरह चांद भी चेक करते रहिएगा कि रिकॉर्डिंग हो रही है या नहीं हो रही।
हो रही है। चलो ये दरख्त जो है देखने में कई सौ साल पुराने लग रहे हैं जी, सदियों पुराने दरख्त लग रहे हैं ये वाले। तो ये लोकेशन भी तो शहर भाई पाकिस्तान और इंडिया की पार्टीशन से पहले की है ना? जी हाँ बिल्कुल ऐसे ही, कम अज़ कम। अल्लाह हू अकबर। चांद भाई इधर भी आग लगी हुई है। ये मैंने उस टाइम कहा था कि जिसने सारा जला बाहर से लोकेशन दिखाई थी, ये तो कमरे के अंदर कमरा है। अल्लाह हू अकबर। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इधर कोई चंद भी राख वाली साइड में कोई चीज़ ना जला दी हो, यहाँ पर कोई तावीज़ात ना जलाए हो, जिस तरह ये राख पड़ी है, जिस तरह से वो बताया गया है ना जादू। ये क्या है चंद भाई, ये देखिए किया क्या हुआ है? ये नींबू है चांदी, ख्याल से ये यार मैं बताऊं चांदी जी, हमको कोई जादू वगैरह किया गया, आप अंदर दाखिल हो तो गए हैं इस? नहीं अभी। ये कोई दायरा कड़ा किया गया है जादू टोने के लिए, कोई चिल्ला कशी की गई है यहाँ पर? यार ये तो ऐसे लग रहा है अभी अभी किया हो ना कुछ ही टाइम। जी हाँ वो क्या उसकी समझ नहीं आ रही, वो क्या थी? बात करते दौरान ना आवाज़ ही आई है। मैं ये कह रहा था कि ये चांद भी ये डिज़ाइन बना हुआ है कोई दीवार पे, नीचे काला और ये ऊपर सफ़ेद, काउंटिंग से लिखी हुई है। क्या हुआ पता नहीं, आवाज़ आ रही है अंदर से। ये तो कुछ ये भी कोई डिज़ाइन सा बना हुआ है सामने, ये देखे यहाँ कोई अजीब दीवारों के ऊपर, और ये देखो इधर ये तो फेस बना हुआ है ना, तो कोई ड्राइंग जैसे की होती है ध्यान से। चंद भाई वो क्या हुआ? ओए यार क्या हुआ? हाँ अल्लाह अकबर, पीछे से यार बालों से पकड़ के मुझे खींच के दीवार में मारा है। अल्लाह अकबर अस्तगफिरुल्लाह। ओ यार आप चांद भाई इसी दायरे के अंदर आ रहे हो यार? अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर यार अस्तगफिरुल्लाह। चांद भाई यार यहाँ पर वो कोई इंसान नहीं बैठा था, वो कोई चुड़ैल बैठी थी, कोई मखलूक बैठी थी जो इस चीज़ की हिफाजत कर रही थी यार। आपका पाँव भी बिल्कुल आप सेंटर में खड़े थे यार इस। करीब है हमारे यार, करीब है कोई चीज़। आप ठीक हो यार? हाँ यार ठीक हो। यहाँ कोई लफ्ज़ पढ़ रही है, कोई कोई चीज़ आपने देख ली है इधर, क्या है? मुझे नहीं पता यार, यहाँ मैं आपकी तरफ था कैमरा करके खड़ा हुआ, और एकदम से ना पीछे से मुझे पकड़ा किसी चीज़ ने, ऐसे बकायदा मेरे बाल और जैकेट दोनों चीज़ पकड़ हुई थी और खींचा है पीछे को, मैं इधर आके लगाऊँ दीवार के अंदर, और ये भी मेरे पाँव के साथ लगी है यार। ये मिर्चें पड़ी हैं, लेमन पड़े हैं यार चांद भाई, पता नहीं क्या है, सब्ज़ मिर्चें हैं और साथ में लेमन है। अरे यार ये कौन खड़ा है चांद? ओए कोई खड़ा है चांद भाई इधर, ओए उधर कोई खड़ा है।
से आवाज आई है और साथ में लेमन है। अरे यार ये कौन खड़ा चांद? ओए ओ कोई खड़ा है चांद भाई, इधर ओए उधर कोई खड़ा है। ओ चांद भाई रिकॉर्ड हुआ है, उधर कोई रिकॉर्ड हुआ है, हैं यार कोई खड़ा है, रिकॉर्ड हुआ। ओए होए होए ओ यार कुछ और था या वही चीज थी? वैसे वही चीज खड़ी थी यार, यार चांद भाई उधर कोई चीज खड़ी यार। ओए होए क्या सच, चांद भाई उधर कोई चीज खड़ी है। ध्यान से इशारे में, ध्यान से यार, यहाँ पर चांद भाई सामने खड़ी थी यार, यहाँ पर। अल्लाह बहुत जोर से आवाज आई है, कोई चीज आपकी कमर पे लगी है? अल्लाह ओ चांद भाई, ओ चांद भाई, ओ चांद भाई।